हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ सब अच्छे से होंगे। आज हमारे पास बैट आई थी ये पूर्णा से, आसिफ भाई उनकी बैट है ये। और ये बैट का आप देख सकते हैं पूरे एजेस इसके टूट चुके हैं और यहाँ से तो फ्रेम ही निकल गए इसके। और जो ये हैंडल भी ये जा चुका है। इसका हैंडल चेंज करना है अपने को और इससे पूरे एजेस को रिपेयर करना है। नीचे से भी डैमेज हो चुकी है बैट, तो